हवा पकड़ बुला रहे थे आपको। अरे एक ठो काम करत आपके सामने देखिए, ये 3 साल से नहीं चल पा रहे थे और बोल भी नहीं पा रहे थे, तो जो बोलने लगे। और एम्स में भी इनका इलाज हो चुका है, लेकिन ये नहीं चल पा रहे थे, लेकिन अभी चल रहे हैं। ये आए हमारे सेट पे 10-20 लोगों को ठीक कर दिए जिनका जो तकलीफ था। और सांसद जी को भी शुक्रिया कि आपको भी शुक्रिया, डॉक्टर साहब को 2-3 बार हमने शुक्रिया सुबह कर रहे हैं। क्या नाम है? डॉक्टर संतोष कुमार। अच्छा, आप किस गाँव से? हम रांची से, रांची झारखंड के रहने वाले हैं। कहाँ पर हैं? यहाँ पे ये दिनेश जी के पास आते हैं हम। और क्या आज आप लेकर मतलब यहाँ पे दिनेश जी बोले कि कुछ मेरे गांव में पेशेंट है, तो उनको आप देख लीजिए कैंप लगा के। तो उसी क्रम में सुबह से हम देख ही रहे हैं बहुत सारे पेशेंट। आपके सामने देखिए, ये 3 साल से नहीं चल पा रहे थे और बोल भी नहीं पा रहे थे, तो जो बोलने लगे। और एम्स में भी इनका इलाज हो चुका है, लेकिन ये नहीं चल पा रहे थे, लेकिन अभी चल रहे हैं। ये बोल नहीं पाते थे? नहीं, आवाज़ ही नहीं निकलता था इनका ना। नहीं, आप भी तो देखे होंगे, नहीं चल पाते थे। इनका फैमिली है कहीं पे, तो उनसे बात करेंगे। वो नहीं चल पाते 3 साल से। हमको अभी आए तो बोले कि इनका एम्स में इलाज हो चुका है, और अभी तो बैठे हुए थे, 3-4 लोग इनको पकड़ के लाया था। तो हम बोले ठीक है, देखते हैं। देखने के बाद ये अभी आपके सामने चलते हुए आए। हम इनके लड़के हैं। क्या कहना चाहेंगे, कितना देर तक? करीब 2 साल हो गया। हाँ जी। आज डॉक्टर साहब ने क्या? डॉक्टर साहब ने ये जो नसें देखे हैं, नसों को इधर उधर करके अपना और गले में हाथ डाल के अपना जो करना था करिए, और आवाज़ भी बोले, और नारियल तेल मांगा कि इसको मालिश करवाओ। पहले कुछ नहीं कर पाते? पहले नहीं बोल पाते थे, ना चल पाते? नहीं जी, पहले चल पाते थे, थोड़ा चलते थे, लेकिन पकड़ के चलाना पड़ता था। आज अपने आप मर्जी से आ रहे हैं। शुक्रिया किए डॉक्टर साहब का? हाँ जी, और सांसद जी को भी शुक्रिया कि आपको भी शुक्रिया, डॉक्टर साहब को 2-3 बार हमने शुक्रिया सुबह कर रहे हैं। आपके साथ देखिए, मैं एक शूटिंग कर रहा था गोवर्धन की, और उस शूटिंग के दौरान मुझे थोड़ी तकलीफ हो गई थी नस में। तो हमारे जो सुशील भैया हैं, जो हम लोग के साथ काम करते हैं, आप लोग जानते हैं, निरहुआ रिक्शा वाला से लेके और अभी तक सारी फिल्मों में हम लोग साथ अभी भी यहाँ हैं ही। तो उन्होंने ही बताया कि एक रांची में डॉक्टर साहब हैं, वो हाथ लगाएंगे ठीक हो जाएगा। हम बोले बुलाइए। ये आए हमारे सेट पे 10-20 लोगों को ठीक कर दिए जिनका जो तकलीफ था। तो अभी जब हम लोग आजमगढ़ आए, मैं लगभग 1 महीने से जनता दर्शन कर रहा हूँ, तो उसमें बहुत से लोग आते हैं जिनको कुछ तकलीफ है, बीमारी है, कुछ 20 साल से झेल रहे हैं। तो हम डॉक्टर साहब को फ़ोन किए कि आप आ सकते हैं क्या आजमगढ़? तो बोले क्या करना है? बोले अरे आप आइए, यहाँ बहुत लोग हैं जिनको तकलीफ है। तो डॉक्टर साहब आए, और आते ही सुबह 3-4 लोग आए। तो हमने कहा डॉक्टर साहब को कि ये जो हैं बोल नहीं पाते हैं, इनका ज़रा देखिए। और वो बताइए कहाँ गए आप? चले गए। कहाँ है भवन जी? तो अभी उनके पिताजी 20 साल से बोल नहीं रहे थे, वो बोलने लगे।